बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं पुणी आसूची नुआ अपडेट माड़ी माड़ी आसूची बात्या सित्रांग ओडिशा रे स्थलभाग छुईब बात्या बात्यार एवं महाबात्यार रूप संभाव्य गतिपथ को नहीं आईएमडी जीएफएस आकलन अधा ओडिशा को घांटिब महाबात्या। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुचंती नरसिम्हा क्रिएशंस पेज तेबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आज रो वीडियो रे आपण माने जानि परिबे तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु ता पूर्वरु वीडियो गोटे लाइक करे सहित अलगा सांग साथी मानकु शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुचंती पूर्वरु केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरा आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतु। तेबे बात्या को नै विभिन्न मॉडल भिन्न भिन्न तथ्य प्रदान करूछंती बात्यार गतिपथ और तीव्रता को नहीं मध्य भिन्न भिन्न तथ्य आसुछि ECMWF एवं GFX मॉडल आकलन बात्या पश्चिमबंगर दीघा ठारू बांग्लादेश पथर घाट मध्य स्थलभाग छुई पारे तेबे IMD GFX मॉडल रे ओडिशा रे 28 तारिख स्थलभाग छुईवा नहीं आकलन। तेबे घूर्णिबलय प्रभाव रे आगामी 24 घंटे रे दक्षिण पूर्व पार्श्ववर्ती पूर्व केंद्रीय बंगोपसागर अंचल रे एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होई पारे यह समुद्र भितर पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करने सह 22 तारिख बेलू केंद्रीय बंगोपसागर अवपात परिणत हो तेबे परवर्ती 48 घंटा अवपात आहरी अधिक घनीभूत होई बात्यार रूप नेबार संभव रही एवं परे अति भीषण रूप नहीं महाबात्यार रूप नहीं पारे। तेबे बात्यार गतिपथ को नहीं पानीपाग विभाग पक्षर कौन आकलन कर सेपटे ECMWF मॉडल और GFX मॉडल आधार में पानीपाग संस्था ओडी बात्यार गतिपथ आकलन करिछि। तेबे ECMWF मॉडल अनुसार बात्या आसंता 25 तारिख में पारादीप चांदबाली भुवनेश्वर में प्रभाव पकाई पारे। GFX मॉडल मध्य समान प्रकार आकलन करिछि किंतु IMD याकु नै कोनोसी आकलन करू नाही। लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होला परे एथिरे स्पष्टता आसी पारे। एपटे प्रबल वर्षा नै एसबु जिला को सतर्क सूचना जारी कर जाइछे अति भीषण वर्षा नै सतर्क चेतावनी। तबे सही अक्टोबर सही लघुचाप सही बात्या पुणी बहे बढ़ाउछि बात्या सित्रांग प्रबल वर्षा नै एसबु जिला को सतर्क सूचना। तबे सही सब जिला गुडुक हेउछि बालेश्वर भद्रक जाजपुर केन्द्रापड़ा खोर्धा पुरी जगतसिंहपुर कटक गंजाम गजपति नयगढ़ केन्दुझर मयूरभंज अनुगुल ढेंकानाल कंधमाल रायगड़ा मालकानगिरी और कोरापुट प्रभृति जिला रही एसहित वज्रपातर विपद थुआरू पदार अଯଥା न बुलाबुली करने पानीपाग विभाग बारण करपटे घूर्णिबलय जो मत्स्यजीवी को बारण कर तेज ए बर्तमान बड़ खबर जहाँकि पानीपाग को नहीं आग को नुआ अपडेट आम चैनल सहित जोड़ी रहतु। तो फ्रेंड्स पुणी देखा आउ एक नुआ भिडियो से पर्यंत मु रही जय जगन्नाथ।